इस दुनिया में कुछ भी शाश्वत नहीं है। यहाँ पर हर चीज़ बदलती है और हर व्यक्ति बदलता है। इसीलिए हमें सदा ईजी नेचर वाले बनना है। अपने स्वभाव को सरल स्वभाव बनाकर हर व्यक्ति के साथ एडजस्ट होना है, क्योंकि यहाँ पर कोई बदल नहीं सकता, ऐसे हो ही नहीं सकता। यहाँ पर हर व्यक्ति समय पर बदलता ही है, हर चीज़ बदलती है। इसीलिए अपने मन को ईजी रखना है, हर एक के साथ एडजस्ट होकर चलना है, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी परमानेंट नहीं है, सब कुछ बदलता है।